अरे अंशिका, आज इतने सारे खिलौने फिर तू कहाँ से लेके आ गई? मैं ना दुकान से लाई हूँ। ये नए खिलौने मैं दुकान से लाई हूँ क्योंकि आज मेरा बर्थडे है। आज तेरा बर्थडे है? इसलिए तो मैं सबको मिठाई बांटती हूँ। अच्छा, तो तेरे बर्थडे पे तेरे को किसने खिलौने दिलाए थे? हाँ, डल्लू क्या बोल रहा है? पापा, हाँ, एक बच्ची को शेर खा गया। एक बच्ची को शेर खा गया? अरे बच्चों, ये शेर तो छोटी गुड़िया को खा गया है। अंशिका इसको बचाएगी। अरे जल्दी से कोई इसको बचाओ रे बच्चों, वरना इसको शेर खा जाएगा तो मर जाएगी ये। टेलीफोन से कोई डॉक्टर को फोन करो। हेलो, हाँ मैं आ रहा हूँ। आपकी गुड़िया को शेर खा गया है ना, तो मैं उसके इंजेक्शन लगाता हूँ अभी। दो इंजेक्शन से गुड़िया को डर लगता है। अरे तो फिर भी उसको इंजेक्शन तो लगाना पड़ेगा ना, तभी तो वो जाके ठीक होगी। चलो गुड़िया को दवाई पिलाओ। हाँ, दवाई पिला दो गुड़िया को। अरे डल्लू, तू क्या लाया है मार्केट से आज? अरे अंशिका, ये डल्लू तेरे घर का क्या कर दिया? अरे यार डल्लू, तू अपनी दीदी का घर को साथ तोड़ फोड़ क्यों करता है हमेशा के लिए? तेरी दीदी कितनी मेहनत से घर बनाती है। ए अंशिका, अच्छा अंशिका, एक और सरप्राइज दिखाएगी ना तेरे दोस्तों को? अरे अंशिका, इतना अच्छा सरप्राइज तो इधर खड़ा है। तेरे दोस्तों को तो तू दिखाई नहीं कि आज तेरे लिए साइकिल भी लेके आए हैं मार्केट से। अरे यार डल्लू, तू दीदी को बहुत परेशान करता है। अभी दीदी तेरे को भी शेर को खिला देगी, फिर तू क्या करेगा डल्लू? अरे यार अंशु, ये ट्रैक्टर के ऊपर कौन सा गुड़िया बेटा है यहाँ पे? मुन्ना है क्या ये? अरे यार, अभी डल्लू तू नहीं मानेगा ना, तो दीदी बहुत बुरा मारेगी। शेर खाना? अरे डल्लू, अरे दीदी ने तेरे पीछे शेर लगा दिया, अभी तुझे शेर खा जाएगा। अरे शेर खा गया डल्लू को, अब क्या करेगा? अरे खा गया, अरे भागो रे। अरे अरे शेर खा गया डल्लू। इसलिए कहता हूँ मैं अंशिका से पंगा नहीं लेने का, वरना ये सबको शेर खिला देती है। अरे अंशिका, अरे किधर आ गया रे शेर? अरे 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 खा गया, अरे खा गया शेर, बस बस खा गया खा गया। अरे डल्लू के पास कौन सी गाय है? ये वाली रेड वाली गाय है। अरे अंशिका, तूने जेबरा भी लेके आई है। तू तो जेबरा, ये वाला जेबरा देखो। और ये वाला कौन सा? अरे काला हाथी, काला गेंडा। अच्छा हाथी है। और कौन कौन से जानवर लेके आई है तू आज? और दो दो शेर अंशिका के पास तो। मुझे भी शेर को खिला देगी? अरे बाप रे, भागना पड़ेगा यहाँ से। अंशिका आज सबको शेर के हवाले कर देगी। अरे ये कंचना टू कहाँ से आ गई? भूतनी खा जाएगी। अभी मारेगी इसको भी। मार डाला। अरे डल्लू देख, कितने सारे खिलौने हैं अंशिका के पास तो। अरे मुझे भी शेर को खिला देगी रे बाप रे, भागना पड़ेगा यहाँ से। अरे डल्लू डर गया। अरे शेर से डल्लू, अरे डल्लू डर गया।
डल्लू तू रोता क्यों है भाई? दीदी से डरता क्यों है? तुम दोनों बहनों क्यों लड़ती हो? अरे अंशिका देख, तेरे पास तो साइकिल भी है, कितनी अच्छी। गाय है? अच्छा, ये दूध देती है कि नहीं देती? हाँ हाँ। ओ गाय, थोड़ी दूर हो, थोड़ी दूर। हाँ गाय, गाय। अरे डल्लू को तो गाय का नाम भी आने लगा है। अरे डल्लू शेर है, ये शेर का बच्चा। मुझे खिलाएगा शेर का बच्चा? गाय है क्या ये? अरे इस गाय को लगता है मुझे मारना पड़ेगा साली को। ये बच्चों को बहुत मारती है गाय। अंशिका के पास देखो कितने कितने टोनू मोनू। अरे अंशिका के पास तो भेड़ भी है, छोटा वाला। ये शेर है ना डल्लू? ये शेर देख, ये वाली गाय है, रेड वाली गाय। हाँ 2 भेड़ है अंशिका के पास। चलो अपने दोस्तों को बाय कर दो, फिर बोलना कल मिलेंगे। बोलो। मेरे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइबर करना, ऐसे बोल। बाय।